रहा था, अचानक से पता नहीं कैसे स्टॉप हो गया। तो ये देखो मैंने दोनों हाथों से मोबाइल पकड़ा हुआ, बस मेरा मोबाइल कहीं उड़ ना जाए। और ये ट्रक देखो कैसे हिल रहा है। और ये देखो इंजन फुल पावर में निकले जा रहा है। ओ भी अलग है। और दूर देखो बड़े बड़े दो बोट नज़र आ रहे हैं, मेरे को काफ़ी दूर। और ये देखो मैं थोड़ा सा हाथ आगे करना चाह रहा हूँ, शीशे की वजह से बच बचाव हो रहा है कि मोबाइल हाथ से निकल ना जाए। मैं थोड़ा सा पीछे हो जाता हूँ क्योंकि मैं मोबाइल को रेस्ट पे नहीं डाल सकता, हाथ से स्लिप ना हो जाए हवा की वजह से। हवा बहुत ही तेज है। वाह ये देखो, मेरा उंगलियां जम गया है। एक तो तेज हवा, ऊपर से अंदर जाता हूँ वापसी अपने ठिकाने में। अभी देखो कैसा खामोशी हो जाएगा, शोर है ना अंदर, ज़बरदस्त पुरसकून कर। अरे सॉरी, हाँ मैं दूर हूँ, बंद हो जाए भाई। अभी देखो कितना पुर